स्टूपिंग। एम आई ऑडिबल टू यू? यस सर। ओके, यस सर। नाउ बिफोर स्टार्टिंग द लूपिंग आई वांट टू टेल यू दैट इफ कंडीशन एग्जीक्यूट ओनली वंस। ओके, इन द केस इफ कंडीशन returns false or the condition returns false, then it goes to else part. On the other hand, while loop or any looping statement continuously execute until the condition get false. Now we'll understand what is the difference between if condition and while. So suppose this is a if condition. Else, okay, these are the statement. On the other hand, we have a while loop. These are the statements. Okay, in both cases there will be a condition. Is it okay? Now if condition, suppose this condition is true, then it will enter into this part, and after execution it will come to the end of the condition here. Okay, fine. Yes sir. Okay, now second case, if the condition is, ये जो है ये terminate हो गया, पहली बार terminate हो गया, अभी ये वापस नहीं चलने वाला है, ये program खत्म हो गया. नेक्स्ट टाइम जब हम एग्जीक्यूट करेंगे, एट दैट टाइम सपोज कंडीशन इज फॉल्स, देन इट विल एंटर इनटू द एल्स पार्ट. ओके, आफ्टर एग्जीक्यूटिंग द स्टेटमेंट इट विल वंस अगेन कम टू द एंड ऑफ द इफ कंडीशन. डिड यू गेट दिस? यस सर. ओके, नाउ व्हाट हैपेंस इन द व्हाइल केस. सपोज कंडीशन इज ट्रू, सो कंट्रोल कम्स हियर. It will check the condition. If the condition is true, then it will enter into the while loop. Now it will execute all these statements. Okay, yes, statement execute karne ke baad last statement, after executing the last statement, the control goes to condition again. Okay, this does not happen here. Okay, now you will say how this happens in the if case and while case, because the developer make this type of control statement that it will execute once and it will execute multiple times. Okay, it will execute until this condition get false. How, I will tell you. Suppose on the next time, yahan se maine kya bola, wapas condition pe jayega. Okay, ye condition pe aane ke baad what will happen, once again it will check the condition. If the condition is true, then once again control will come to here. It will execute it. On the next line, the control will transfer to once again to the condition. Now in the case suppose condition is false, at that time it will directly come to the end of the while loop. Fine? Did you get that? Can anyone answer yes or no? Yes sir. Okay. Yes sir. Now this was the comparison between if and while. Once again I am repeating, this will execute once, this will execute until or up to the condition is true. Yahan pe condition true hai, fir bhi ek bar execute hoga. Condition false hai, fir bhi ek bar execute hoga. Dono saath mein nahi honge. Condition true hogi to ye execute hoga, program khatam. Condition false hogi to ye execute nahi hoga, ye execute hoga, प्रोग्राम खत्म. यहां पे क्या होगा, जब तक कंडीशन ट्रू है तब तक ये एग्जीक्यूट ही होते रहेगा. जब तक कंडीशन ट्रू है, अगर आपने ऐसी कंडीशन दी थी कि वो कभी फॉल्स नहीं होगी, तो ये एग्जीक्यूट ही होते रहेगा, एग्जीक्यूट ही होते रहेगा, एंड दैट इज कॉल्ड एज इंफिनिटी. ओके, इनफाइनाइट कंडीशन. अगर यहां पे ऐसी कंडीशन दे दी कि वो कभी फॉल्स ही नहीं होगी, तो ये चलते ही रहेगा, ये एग्जीक्यूट ही होते रहेगा. ओके, नाउ विल अंडरस्टैंड बाय अ प्रॉपर एग्जांपल. सपोज यहां पे मैंने दिया
while. Okay, sorry, before that we'll create a variable int p equal to 1. उसके बाद मैं लिख रहा हूं while p is less than equal to 3. सेमीकॉलन लिखा यहां पे नहीं, क्योंकि इसके नीचे कर्ली ब्रैकेट है. इफ कंडीशन में हम यहां पे सेमीकॉलन नहीं लिखते थे क्योंकि ये कंटिन्यू है. ओके, उसके बाद मैं लिख रहा हूं प्रिंट है स्लैश एन परसेंट डी कॉमा पी सेमीकॉलन पी इज इक्वल टू पी प्लस 1. इसके बजाय क्या लिख सकता हूं मैं? P plus plus. Very good. Now we'll execute this. First line. What is the value of P? 1. यहाँ पे मैं एक table लिखता हूँ. P. P की value क्या हो गई? 1. Okay. Is there any doubt? No, sir. Okay. No, sir. Now, after this line, the control will be on the this. While, Marathi mein kya bolte isko? While, regular language mein. Marathi la kaya manta apan while. Jo paryanta. Not zar. Jo paryanta. Okay. Hindi mein kya pehte hai? Jab tak. While means जब तक. जब ओके. नाउ इसका क्या है? While जब तक ये कंडीशन ट्रू है तब तक ये जो पार्ट है यहां से लेके यहां तक ये एग्जीक्यूट करते रहो. जब ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी तो कंट्रोल कहां पे आएगा? यहां पे आएगा. ओके, जब तक कंडीशन ट्रू है तब तक. First, int value p 1 यहाँ पे आ गया, 1 value declare होगी. उसके बाद while p is less than equal to 3, p की value क्या है अभी? 1. यहाँ से लेंगे 1. p की value यहाँ से लेंगे 1. 1 is less than 3, condition is true or false? True. अगर condition true है, तब वो कहाँ पे आता है? यहां पे आता है. यहां पे क्या बोल रहे हैं हम? क्या बोल रहे हैं यहां पे? प्लीज गिव मी द आंसर. अंदर आने के बाद क्या बोल रहे हैं? प्रिंट एफ. क्या प्रिंट करना है? स्लैशन यानी न्यू लाइन पे जाना है. और क्या करना है? परसेंट डी पी. पी की वैल्यू प्रिंट करनी, यानी क्या वैल्यू प्रिंट की मैंने? One. Is it okay? Yes, sir. Yes, sir. उसके बाद कौन सा स्टेटमेंट है? Yes, sir. P is equal to P plus 1. P की वैल्यू क्या है? 1. 1 plus 1, 2. किसके अंदर गया? P के अंदर. यानी यहाँ पे. P. Okay. Now, अभी मैं ये टेबल लिख रहा हूँ. This is not a RAM. Okay? ये मैं P की वैल्यू के लिए लिख रहा हूँ. This is not a RAM, okay? Or I am not representing a RAM as I do generally, okay? Now, यहाँ से ये जो last line है ना, यहाँ से control जाता है वापस condition पे, okay? ये बात ध्यान में रखना है. ऐसे if में होता है क्या? नहीं. No, if में ऐसे नहीं होता है. No, ये हो जाने के बाद if terminate हो जाता है. लेकिन while loop में क्या होता है? As I am calling loop, वापस last line से control ऊपर आता है. अभी p की वैल्यू क्या है? 2. 2 इज लेस देन 3. यस ट्रू सर. ट्रू. ओके, ट्रू हो गया तो कहां पे आएगा? प्रिंट व्हाइल लूप के अंदर. ट्रू है तो अंदर आ गया. अंदर आने के बाद क्या बोल रहे हैं? प्रिंट एफ स्लैश एन. स्लैश एन यानी कंट्रोल नेक्स्ट लाइन पे है.
स्लैश इन के बाद क्या है परसेंट डी परसेंट डी पी पी की वैल्यू क्या है टू ओके टू के बाद नेक्स्ट लाइन पे आया वापस ये लाइन खत्म हो गई यहाँ पे क्या बोल रहे हैं p इज इक्वल टू p प्लस वन कितनी हुई p की वैल्यू 2 प्लस 1 3 3 किसके अंदर गया p के अंदर ओके सो नाउ p इज वैल्यू इज 3 यहां से वो कंट्रोल कहां पे जाएगा वापस कंडीशन में क्या बोल रहे हैं p की वैल्यू क्या है 3 इज लेस देन 3 नो बट 3 इज इक्वल टू 3 True. 3 is equal to 3 नहीं है क्या yes, नहीं है 3 yes, और 3 इक्वल नहीं है yes, sir. Yes, है ना हाँ है तो इस वजह से वापस यहाँ पे आएंगे ओके यहाँ पे क्या प्रिंट किया स्लैशन यानी यहाँ पे आ गए ओके यहाँ पे आने के बाद परसेंट डी किसकी वैल्यू प्रिंट करनी है P की वैल्यू क्या है 3 ओके 3 प्रिंट कर दिया उसके बाद क्या किया एडिशन किया सर उसका पी प्लस वन के साथ नेक्स्ट लाइन आएगा ना नेक्स्ट लाइन में क्या बोल रहे हैं 3 प्लस 1 4 किसके अंदर गया पी के अंदर यहां से कहां पे जाएंगे कंडीशन पे आने के बाद कंडीशन क्या हो गई हमारी अभी यहाँ पे फॉल्स 4 इज लेस देन इक्वल टू 3 4 लेस है क्या 3 से नो 4 इज नॉट लेस देन 3 4 इज इक्वल टू 3 नो कंडीशन क्या हो गई कंडीशन बिकेम फॉल्स फॉल्स होने के बाद डायरेक्टली कंट्रोल कहाँ पे आता है ओके डिड यू गेट दैट यहाँ पे मैंने जो भी लिखा होगा इसके नीचे ये कर्ली ब्रैकेट इसके नीचे जो भी लिखा होगा वो एग्जीक्यूट होगा दैट इज हाउ व्हाइल लूप एग्जीक्यूट्स ओके फाइन नाउ आई नो दैट यू आर नॉट गोइंग टू गेट all these things in a continue or in a one single lecture so what we'll do we'll just revise now what I will do I will just ask you a question you can give the answer galat hua to bhi chalega I will correct you okay abhi main thoda sa hai na program ko likhta hu samjho usko achhe tarike se int q is equal to 5 okay while Q is less than equal to 7. Printf slash n percent d Q is equal to Q plus 1. Are you ready to execute this? Yes, sir. You have to just give the answer. Yes. गलत हुआ तो भी चलेगा. अगर आप answer दोगे तो ही आप सीख सकते हो. Otherwise, you cannot learn this. Okay? कितने variables हैं हमारे program में? एक ही है. एक. Very good. Okay. फर्स्ट लाइन क्या हुआ q इज इक्वल टू 5 फाइन यस सर ऑन द नेक्स्ट लाइन व्हाइल मींस जब तक कंडीशन है ट्रू तब तक क्या करना है ये दो लाइंस एग्जीक्यूट करना है ओके अभी व्हाइल के बाद हम जाएंगे कंडीशन के ऊपर ओके व्हाइल के बाद कंडीशन में क्या है q की वैल्यू क्या है 5 is less than 7
ट्रू ट्रू होने के बाद कहाँ पे जाएगा कंट्रोल, कंट्रोल कहाँ पे जाएगा while loop के अंदर, वेरी गुड, प्रिंट एफ भी बराबर है और while loop भी बराबर, दोनों आंसर बराबर है, लेकिन हम क्या आदत रखेंगे, यहाँ से कंट्रोल आता है यहाँ पे, यहाँ पे क्या बोल रहे हैं हम, स्कोप शुरू होता है, स्कोप शुरू होता है यानी फर्स्ट लाइन पे, फर्स्ट लाइन पे क्या बोल रहे हैं, क्यू की वैल्यू प्रिंट करो, क्यू की वैल्यू प्रिंट करो, क्यू की वैल्यू कितनी है, यहाँ पे आएंगे टेबल के अंदर, फाइव, ओके फाइव प्रिंट कर दिया, उसके बाद ये स्टेटमेंट हो गया, अभी कंट्रोल कहाँ पे आएगा, नेक्स्ट लाइन, नेक्स्ट लाइन में क्या बोल रहे हैं, Q is equal to Q plus one. कितनी हो गई Q की वैल्यू, सिक्स, कहाँ पे दूंगा, इस टेबल में, ओके सिक्स, यहाँ से कंट्रोल कहाँ पे जाएगा, while पे, कंडीशन में, कंडीशन, कंडीशन क्या है, सिक्स लेस देन इक्वल टू सेवन, ट्रू है या फॉल्स है, ट्रू, ट्रू ट्रू होने की वजह से कहाँ पे आया, प्रिंट एफ क्या करना है, क्यू की वैल्यू प्रिंट करनी, क्यू की वैल्यू प्रिंट करनी, प्रिंट करनी, क्यू की वैल्यू क्या है, यहाँ पे प्रिंट होगी सिक्स, यहाँ पे प्रिंट होगी सिक्स, यहाँ पे प्रिंट होगी क्या, नहीं नीचे प्रिंट होगी, वेरी गुड, नीचे क्यों, क्योंकि हमने क्या लिखा है, स्लैशन, स्लैशन के पहले कंट्रोल यहाँ पे आएगा, उसके बाद क्यू की वैल्यू प्रिंट होगी, ओके यस और नो, यस सर, ये लाइन हो गई, अभी कंट्रोल कहाँ पे आएगा, नेक्स्ट लाइन, ऑन द नेक्स्ट लाइन व्हाट वी आर डूइंग, सिक्स प्लस वन, सिक्स प्लस वन सेवन, ओके लाइन कंप्लीट हो गई, कंट्रोल कहाँ पे जाएगा, कंडीशन पर, कंडीशन क्या है, सेवन इज लेस देन सेवन, सेवन इज लेस देन सेवन, नो, बट सेकंड ऑपरेटर है हमारा इक्वल टू का, सेवन इज इक्वल टू सेवन, ट्रू सर, ट्रू, ट्रू होने की वजह से कहाँ पे आए, प्रिंट एफ, व्हाइल लूप के अंदर क्या बोल रहे हैं, स्लैशन, स्लैशन यानी कंट्रोल यहाँ पे आया, उसके बाद परसेंटी, परसेंटी मीन्स वैल्यू ऑफ क्यू, वैल्यू ऑफ क्यू इज सेवन, सेवन, सेवन प्रिंट हो गया, उसके बाद सेवन प्लस वन, सेवन प्लस वन एट, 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 ओके, यहां से कंट्रोल कहां पे जाएगा, कंडीशन में, कंडीशन, कंडीशन, कंडीशन एट इज लेस देन इक्वल टू सेवन, क्या हो गई, फॉल्स, फॉल्स, फॉल्स हो गई, कंट्रोल कहां पे आएगा डायरेक्टली, व्हाइल लूप के बाहर, इज इट ओके, यस सर, ओके, नाउ